वेलकम टू रहबशी बॉल पर्स चैनल। आज एक नायाब रामपुरी का बकरा है। इसकी एज 6 मंथ ओल्ड है ये, और खेलने में भी माशाल्लाह अच्छा है और हेल्थी है अल्हम्दुलिल्लाह। डबल बोन में एकदम एक्टिव है, एकदम फ्रेंडली है। खेलने करने में भी अच्छा है माशाल्लाह। और घर पे और हैदराबाद के वेदर में सेट है। चुन्नी, चारा, पीपल का पत्ता, घास सब पे सेट है हैदराबाद के वेदर में। अगर कोई इंटरेस्टेड है इसका शौक करने के लिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करें। इसका प्राइस 13,000 रुपये है। डबल बोन में माशाल्लाह बहुत एक्टिव बच्चा है। खेलने करने में भी माशाल्लाह बहुत एक्टिव है। खेलने करने में भी माशाल्लाह अच्छा एक्टिव है बच्चा। जो कोई भी इंटरेस्टेड है ये रामपुरी लेने के लिए दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।